जालौन में प्रशासन की बड़ी लापरवाही देखने को मिली, जहां खरीद केंद्रों पर खरीदा जा रहा गेहूं थोड़ी सी बारिश में गीला हो गया। इस बारिश के कारण खरीद केंद्रों पर खुले में रखी गेहूं की सैकड़ों बोरी गीली हो गई। इसके बावजूद भी प्रशासन ने गेहूं की सुरक्षा के लिए ठोस कदम नहीं उठाए। यह हाल जालौन की कोच मंडी स्थित यूपी एग्रो और पीसीयू क्रय केंद्र का है, जहां पानी के कारण यहां रखी सैकड़ों बोरी पानी बरसने के कारण गीली हो गई। वहीं अपना गेहूं बेचने आए किसानों का भी गेहूं गीला हो गया, क्योंकि यहां पर सुरक्षा के कोई इंतजाम नहीं थे। इस बारिश से किसानों का नुकसान तो हुआ ही है, इसके अलावा जो गेहूं गीला हुआ उसे केंद्र प्रभारी द्वारा गीला ही भराया जा रहा है, जबकि खरीद से पहले किसान का गेहूं ये देखकर लिया जाता है कि वह गीला और साफ है या नहीं। इस बड़ी लापरवाही से साफ हो गया कि क्रय केंद्र प्रभारी सरकार की बात को अनदेखी करते हैं। वहीं अपना गेहूं बेचने आए किसानों का कहना है कि यहां पर किसी प्रकार की कोई व्यवस्था नहीं है जिससे उनका गेहूं गीला हुआ। वहीं केंद्र प्रभारी अपना ठीकरा मंडी अधिकारियों पर फोड़ रहे हैं। क्रय केंद्र प्रभारी का कहना है कि उन्हें कोई समुचित व्यवस्था नहीं दी गई। तो चाहिए क्या नाम है आपका? रणजीत सिंह। अच्छा, क्या दिक्कत आ रही है आप लोगों को क्रय केंद्र पर? कुछ नहीं, बारिश हो गई, गेहूं गीला हो गया। अच्छा, तो यहाँ सुविधा नहीं है क्या बारिश से बचाव के लिए? ना। कितना गेहूं गीला हुआ आपका? थोड़ा ही बहुत हुआ, ज्यादा नहीं हुआ। कितनी देर बारिश हुई थी यहाँ पे? 10-15 मिनट। तो ये पूरा आपका गेहूं गीला हो गया? तो गेहूं हाँ। गीला ही भर रहे हैं ये लोग? नहीं, गीला नहीं बढ़ रहा है। तो बोरियां भी गीली हुई यहाँ पे? हम्म। कितनी बोरियां गीली हुई है? ये क्या रखी चारों तरफ। क्या नाम है आपका? रामकेश पटेल। अच्छा, आप कब आए थे? सवेरे भाई आज। क्या नुकसान हुआ है आपका? बस थोड़ा सा गीलो होगा हम लोग। अच्छा, तो कोई व्यवस्था नहीं है केंद्र पे ढांकने की? कछु नहीं है व्यवस्था, देखा है। अच्छा, तो इसी कारण गीला हुआ है? हाँ। कितना नुकसान हुआ है? नंबर आपने कब लगाया था? नंबर नहीं लगाओ साहब, इसके लेता है, फोन करके पूछ लेते बाबूजी से, कह रहे थे लेता हो। चाचा क्या नाम है? धर्मेंद्र कुमार। अच्छा, आप यहाँ पे क्या है? केंद्र प्रभारी है सर। ये गेहूं गीला हुआ है, इसकी कोई व्यवस्था नहीं थी देख रेख? नहीं, व्यवस्था है सर, देख रेख की एकदम। सैकड़ों बोरियां गीली हो गई हैं। नहीं सर, हमारी तो ये तौल हो रही थी, एकदम आ गया, फट्टी अट्टी पड़वाई थी हमने, जितना जो नीचे का होगा वो हटा दिया था सर। बोरी गीली डली है, वहाँ पे बोरी गीली डली हुई है पूरी। वहाँ वो दूसरा सेंटर है? वो दूसरा है सर, जी तो हमारा ये था, इसमें फट्टी पड़वा दी थी। अच्छा, सेंटर वाले हैं नहीं क्या? दूसरे सेंटर वाले हैं सर, नहीं होंगे। अनाज की क्या व्यवस्था करेंगे जो गीला हो गया है गेहूं? वो उसको सर, गेहूं सर अंदर तो ठीक, ऊपर से थोड़ा इसको सुखवाएंगे सर। देखो सर, पूरा है। नहीं, तो ये बोरियां पट्टी हमने पड़वा दी थी सर इस पे ऊपर से। अच्छा। जी सर, बोरियां तो गीली हैं। बोरियां ऊपर से जो पानी थोड़ा बरसने लगा, थोड़ी गीली हो गई तो फट्टी हमने पड़वा दी थी तुरंत। अंदर गेहूं पूरा सूखा है सर, देखिए। तो ये बारिश से बचाव के लिए कोई इंतजाम नहीं किए गए क्या आपके? इंतजाम है सर, फट्टी है, डालते हैं हम लोग सर। अनाज चीती हुई सर एकदम। चाचा क्या नाम है आपका? विनोद कुमार सिंह जी। आप किस केंद्र के प्रभारी हैं? यूपी चेट एग्रो के। ये बारिश में बोरियां गीली हो गई हैं, कोई इंतजाम नहीं है क्या? ये मंडी द्वारा कोई इंतजाम नहीं कराया गया। तो अब ये जो बोरियां गीली हुई, गेहूं गीला हुआ है, तो इसकी क्या व्यवस्था करेंगे आप? इसको हम सुखा के तब डिलीवरी करवाएंगे। वो जो सील हो गई है बोरियां, वो तो पहले की रखी, उसमें कोई गेहूं खराब नहीं होएगा। 15-20 मिनट बरसात हुई है, उससे कोई नहीं। गेहूं और गीला पड़ा है वहाँ और कूड़े करकट में डला हुआ है, तो उसके लिए क्या व्यवस्था की जाएगी? सरकार लगातार प्रयास कर रही है कि गेहूं को सुरक्षित रखा जाए। जी जी। तो आप लोगों द्वारा कोई सुरक्षित वो नहीं बनाए गए? नहीं, ये तो सिर्फ यहाँ तो सिर्फ मंडी पर समिति की ही द्वारा ये व्यवस्था होना चाहिए। हम लोगों को जहाँ मंडी जगह देगी वहीं हम लोग टिक पाएंगे। तो आपके केंद्र पे कितनी खरीद होनी है? अभी हमारा 10,000 MT का लक्ष्य है। अभी कितनी हो गई है? हमारी 558 कुंटल। जो अभी गेहूं रखा है कितना गीला हुआ है? ये हमारा 400 कट्टा 200 कुंटल लगभग गीला हुआ। क्रय केंद्रों पर जो खरीद की जा रही है गेहूं, बारिश में भीग गई है, तो क्या व्यवस्था की गई थी आप लोगों की तरफ से कि जो नाकाफी दिखाई दिया? पूर्व से ही नीलामी चबूतरे हमारे निर्मित है और दुकानों के सामने बरांडे निर्मित है। सभी क्रय केंद्र प्रभारियों को पूर्व से ही कई बार या समय समय कहा जाता रहा है कि जो भी क्रय गेहूँ है उन निर्धारित नीलामी चबूतरे या बरांडा में उसके सामने 3 सेट बने हुए के नीचे ही रखें, खुले में बिल्कुल नहीं रखें। लेकिन माल तो वहाँ पहले ही रखा हुआ है, लेकिन अब सैकड़ों बोरी बाहर रखी हुई है। वो मंडी पे आरोप लगा रहे हैं कि उन्होंने कोई व्यवस्था नहीं की है क्रय केंद्र वालों, आरोप जो आप पे लगा रहे हैं। मंडी में ही पूर्व से ही नीलामी चबूतरे निर्मित है, दुकानों के सामने 3 सेट निर्मित है, जहाँ पर
पर्याप्त मात्रा में वहाँ रखने की पूर्ण व्यवस्था है और उसके नीलामी चबूतरे में या जो टीन शेड बनी हुई तो है, किसकी लापरवाही मानी जाएगी जो गेहूं गीला हुआ? स्वाभाविक है क्रय केंद्र प्रभारी इनको सुरक्षित स्थान पे ही रखना अब जो चाहिए। गेहूं गीला भरा जा रहा है उसमें, तो इसके लिए क्या व्यवस्था की जाएगी? क्रय केंद्र प्रभारी उसको सुखाकर उसको अपना उसकी सुनिश्चित करेंगे। अगर कोई इसमें लापरवाही तो उनके खिलाफ कोई कार्रवाई की जाएगी?